क्या आपने कभी सोचा है हिचकी अचानक आती ही क्यों है? ना वार्निंग ना परमिशन, बस हिक। और मजे की बात यह है, जितना रोकने की कोशिश करो उतनी ज्यादा आती है। लेकिन असली खेल अंदर चल रहा होता है। हमारे शरीर में एक मांसपेशी होती है, नाम है डायफ्राम। यही सांस को कंट्रोल करती है। अब जब हम बहुत तेज खाते हैं, अचानक ठंडा पानी पीते हैं या पेट में गैस भर जाती है, तो डायफ्राम को अचानक झटका लगता है। सांस जोर से अंदर जाती है, गले का रास्ता पल भर को बंद होता है और निकलती है वो आवाज हिक। तो याद रखिए, हिचकी कोई बीमारी नहीं, डायफ्राम का छोटा सा सिग्नल है। और बस यही है पूरा राज।